एक गांव में बूढ़ा किसान रहता था। उसके पास एक समझदार तोता और एक जादुई गाय थी जो रोज एक सोने का सिक्का देती थी। किसान गाय का ध्यान बहुत प्यार से रखता था। तोता हर दिन सिक्के की निगरानी करता ताकि कोई चोरी न कर सके। एक दिन एक लालची पड़ोसी ने गाय चुराने की कोशिश की, लेकिन तोते ने जोर से चिल्लाकर किसान को जगा दिया। किसान ने पड़ोसी को रंगे हाथ पकड़ लिया और पंचायत में ले गया। पंचायत ने फैसला दिया कि गाय किसान की ही रहेगी और पड़ोसी को सजा मिली। किसान, तोता और गाय खुशी खुशी साथ रहने लगे। किसान ने अपने धन से गांव की मदद भी की